मैकबेरी XT एक्सपेक्टोरेंट कफ रिलीफ, ब्रोंको डायलेटर, म्यूकोलाइटिक, शुगर फ्री कफ सिरप, टर्बुटलिन सल्फेट, एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड, गुफेनेसिन एंड मेंथोल सिरप है। इसका एक प्राइस 119 रुपया है। ये मैकलोड्स की है। ये किसी भी तरह का खांसी हो, कफ भरा हुआ हो, वैसे पेशेंट को 10 ml 3 टाइम लेना है। एडल्ट पर्सन के लिए है। इससे कफ आपका निकलेगा, खांसी में राहत मिलेगा। ये बहुत ही अच्छी दवाई है। इसको आप दिन में 3 बार ले सकते हैं, 10 ml 3 टाइम।